वेलकम टू आवर YouTube चैनल AMS Academy एंड आई एम ऐश्वर्या गुप्ता, अभी मैथ्स फैकल्टी। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 11 का सेकंड चैप्टर, जो कि हमारे पास रिलेशन एंड फंक्शन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद रिलेशन एंड फंक्शन। और सबसे पहले हम बात करेंगे व्हाट इज रिलेशन। देन टू नो व्हाट इज रिलेशन, वी मस्ट स्टडी अबाउट कार्टेशियन प्रोडक्ट। कार्टेशियन प्रोडक्ट of sets. अगर हम बात करें सेट की, तो ये हमारा प्रीवियस चैप्टर था जिसको हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है। और आज हम बात करेंगे कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट। देन लेट्स टेक एन एग्जांपल। लेट ए बी द सेट ऑफ ऑल एलिमेंट्स ए बी सी एंड बी बी द सेट ऑफ एलिमेंट्स 1 2। देन कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ ए एंड बी डिनोटेड बाय ए क्रॉस बी is the set of all ordered pairs of all the elements from set A and set B. क्या मतलब है कि अगर A और B कोई दो सेट है, तो जो उनका कार्टेशियन प्रोडक्ट है या फिर A क्रॉस B है, वो सारे ही ordered pairs का सेट होगा, जो कि हमारे किसके एलिमेंट्स होंगे, किसके एलिमेंट से बनेंगे, A और B के। तो अगर हम बात करें पेयरिंग की, then first is A 1, फर्स्ट पेयर आ जाएगा हमारा ए वन। सेकेंड इज ए टू। थर्ड इज बी वन। फोर्थ इज बी टू। देन सी वन एंड सी टू। ये क्या आ गए? ये आ गए हमारे ऑर्डर पेयर्स फ्रॉम ऑल द एलिमेंट्स ऑफ सेट ए एंड सेट बी। तो यहां पर अगर हम इसको मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करेंगे, then A cross B is the set of all ordered pairs A comma B such that A belongs to set A and B belongs to set B. So this is what, this is the Cartesian product. अब अगर हम बात करें B cross A की, तो A cross B में हमारे पास जो ordered pairs आए थे, B cross A में क्या हो जाएगी condition? B क्रॉस A आ जाएगा हमारे पास। अब B क्रॉस A के लिए पहला हम एलिमेंट जो लेंगे वो किससे लेंगे? B से लेंगे। सो फर्स्ट एलिमेंट इज फ्रॉम B नाउ एंड सेकेंड इज फ्रॉम A। तो अब हमारे जो ऑर्डर्ड पेयर बनेंगे वो क्या बनेंगे? 1A, 2A, 1B, 2B, 1C, 2C. So this is what, this is B cross A. And remember that 1 comma A is not equals to A comma 1. So A cross B is not equals to B cross A. A cross B is not equals to B cross A. So this is in the set form. Now if we talk about A cross B in the arrow diagram form, then we will represent A cross B by, let A be the set of all elements A, B, C and B be the set of all elements, that is 1 and 2. Now if we talk about the arrow diagram, then what we will represent? We will represent it like A1, A2, B1, B2, C1, C2. So this is what, this is the arrow diagram of A cross B, or the Cartesian product of two sets A and B, where A is the set of elements A, B, C and B is the set of elements 1, 2. तो हमने देखा कि ये जो product बनेगा वो क्या होगा, इसका सारे ही elements A के क्या होंगे, pair बनाएंगे किसके, सारे ही elements के, सारे ही set के elements B set के elements के साथ। Now if we talk about the total number of ordered pairs of set A and B, then what we will get? Total number of ordered pairs
for two sets A and B will be the number of elements in set A into number of elements in set B. So there will be six ordered pairs for A cross B, as first set A has three elements and set B has two elements. तो जो total ordered pairs बनेंगे A और B के, वो कितने आ जाएंगे हमारे पास? Six ordered pairs हो जाएंगे. So I hope आप लोगों को समझ में आया हो कि cartesian product हम किस तरह से निकालते हैं और उसके ordered pairs किस तरह से हम बनाएंगे, so that we can include all the elements of set A and set B. Now let's move forward towards what is relation and how we will study about relation by using Cartesian product. And what is relation? तो अगर हम बात करें रिलेशन की, then relation, if there is any relation or if R is the set denoting the relation, then from set A, that is from any non-empty set A to any non-empty set B, if there is any relation specified between the elements of both the sets, then relation is the subset of the Cartesian product of the sets. तो रिलेशन क्या होता है? रिलेशन हमारा सबसेट होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट का, यानी कि ए और बी से बनने वाले जितने भी ऑर्डर्ड पेयर्स हैं उसका ही सबसेट होता है क्या? रिलेशन. और रिलेशन में हमें क्या गिवन होता है? दैट वी स्पेसिफाई सम रिलेशन बिटवीन द एलिमेंट्स ऑफ द सेट ए एंड सेट बी. तो अगर हम बात करें एग्जाम्पल की, देन लेट्स टेक any set A which is 1, 2, 3 and any set B which is 2, 3, 4, 5. हमने कोई सेट लिया A and B और अगर हम रिलेशन को specify कर देते हैं that R is the set of all elements X, Y such that y is equals to x plus 1 and x belongs to set A whereas y belongs to set B. इस तरह से अगर हमने यहाँ पर relation specify कर दिया between the elements of set A and set B, तो जो हमारे पास relation का set बनेगा वो क्या बनेगा? y is equals to x plus 1. तो अगर हम x की बात करें तो x की जो पहली value है वो क्या है? 1. तो यहाँ पर हमारे पास जो सेट बनेगा वो क्या बनेगा? 1, 2 बिकॉज इफ वी पुट x एज 1 देन वी विल गेट y एज 2 जो कि यहाँ पर हमारे पास एलिमेंट है. दूसरी बात करें तो आ जाएगा यहाँ पर 2, 3 और थर्ड आ जाएगा हमारे पास 3, 4. ये क्या आ गया? हमारे पास रिलेशन का सेट आ गया जो कि हमें क्या गिवन था? y इज इक्वल्स टू x प्लस 1. जबकि अगर हम बात करें A और B के कार्टेशियन प्रोडक्ट की, यानी कि अगर हम बात करें A क्रॉस B की, तो हमारे पास टोटल कितने एलिमेंट्स आएंगे? 3 × 4 दैट इज 12. टोटल 12 ऑर्डर्ड पेयर्स बनेंगे जिसमें हमें पता है कि 2 और 3 भी एक ऑर्डर्ड पेयर होगा, 1 और 2 भी एक पेयर होगा और 3 और 4 भी एक पेयर होगा. तो क्या है हमारे पास रिलेशन? रिलेशन हमारे पास सबसेट हो जाता है किसका? इस कार्टेशियन प्रोडक्ट का. क्यों? क्योंकि हमारे पास एक रिलेशन स्पेसिफाई हो जाता है इन दोनों ही सेट के एलिमेंट्स में. तो अगर हम बात करें इसके एरो डायग्राम की, तो एरो डायग्राम जो बनेगा हमारा वो क्या बनेगा? 1, 2, 3 और ये आ जाएगा हमारे पास 2, 3, 4, 5. So this is what, this is the arrow diagram representing set A and set B. Now remember that all the elements of set A, all the elements of set A or the all the elements of the input is known as domain.
ये क्या कहलाती है हमारी डोमेन। और उसी तरह से बात करें अगर ऑल द एलिमेंट्स ऑफ सेट बी और ऑल द एलिमेंट्स ऑफ द आउटपुट, यहाँ पर क्या था हम इनपुट कर रहे थे यानी कि x की वैल्यू जो हम पुट कर रहे हैं तो हमारे पास आउटपुट क्या आ रहा है y। सो ऑल द एलिमेंट्स ऑफ द इनपुट इज नोन एज डोमेन एंड ऑल द एलिमेंट्स ऑफ आउटपुट इज नोन एज कोडोमेन। तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास अगर हम बात करते हैं डोमेन की, तो डोमेन की हमारा जो सेट बनेगा वो क्या आ जाएगा अगर हम बात कर रहे हैं किसकी डोमेन की, देन डोमेन इज व्हाट 1 2 3। इफ वी टॉक अबाउट कोडोमेन तो वो क्या आ जाएगी हमारे पास 2 3 4 5। नाउ इफ वी रिप्रेजेंट आर और रिलेशन इन दिस एरो डायग्राम then we will represent it like 1 2 2 3 and 3 4। now remember that all the elements which are related, all the elements which are related from set B makes a range। yahan par agar hum baat kare range ki to range kya aa jayegi hamare paas is set ki 2 3 4। मतलब जो भी एलिमेंट्स या फिर जो भी हमारे पास आउटपुट है अगर वो रिलेटेड है किससे इनपुट से, तब वो सारे ही एलिमेंट्स जो कि आउटपुट में रिलेटेड है हमारे इनपुट से वो सारे क्या कहलाएंगे रेंज, जबकि सारे ही एलिमेंट्स वो क्या कहलाएंगे कोडोमेन। सो दिस इज डोमेन दिस इज कोडोमेन एंड 2 3 4 इज रेंज ऑफ रिलेशन आर विच इज स्पेसिफाइड एज वाई इज इक्वल्स टू x+1। Now, if we talk about the total number of relations that A and B can have, then what is for example, if we have two sets A and B having elements 1, 2, 3 and 2, 3, 4, 5, then the total number of relations that we can make by these two sets is 2 to the power AB। क्योंकि जितने ही रिलेशन होंगे, रिलेशन का मतलब क्या है सबसेट, क्योंकि रिलेशन क्या है ऑलरेडी सबसेट है। तो अगर हमें ये जानना है that how many relations are there या how many relations we can make by these two sets, then we have to find out the total number of subsets made by the ordered pairs of A and B, then we have the total number of subsets or we can say total number of relations that A and B can have is 2 to the power A into B, where A is the number of elements in set A and B is the number of elements in set B। तो total number of relations हमारे कितने आ जाएंगे 2 to the power 3 into 4, यानी कि total number of relations that we can make from the ordered pairs of A and B is 2 to the power 12। So this is the relation and how to find out the total number of relations if we have the two sets। I hope आप लोगों को समझ में आया हो रिलेशन का कॉन्सेप्ट दैट व्हाट इज रिलेशन। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछें। थैंक यू एवरीवन।